बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपको नहायत ही आसान और मुफीद खांसी का, नज़ला, ज़ुकाम सब चीज़ों का टोटका बताने जा रही हूँ जो बहुत ही आसान है। आप घर बैठे ठीक हो सकते हैं। सर्दियों में चूँकि बहुत ज़्यादा नज़ला, ज़ुकाम और खांसी की शिकायत होती है, तो चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे चीनी 1 चम्मच, दालचीनी, अदरक, छोटी इलायची और सब्ज़ चाय। सबसे पहले हम पानी लेंगे 1 कप। इसमें हम अदरक के 2 पीस डालेंगे। इसके बाद हम इसमें छोटी इलायची डाल देंगे। फिर इसमें हम दालचीनी डालेंगे। इनको हम उबालेंगे। फिर चीनी डाल के 2 से 3 मिनट तक उबाल आने दें। इसके बाद सब्ज़ चाय डाल दें। ये देखें कि वह हमारा तैयार है। अल्लाह हाफ़िज़।